जय हिंद दोस्तों। कल का जो मेरा वीडियो था अर्टिगा का कि गाड़ी का इंजन सीज हो गया था, तो पूरा हम लोगों ने इंजन खोल लिया है। तो देखिए हम लोगों ने जो है गियर बॉक्स के नीचे एक जैक लगा दिया है, एक्सल पे एक स्टैंड लगा दिया है। इस तरीके से हम लोगों ने शॉर्टकट में इंजन निकाला है इसका बाहर। अब ये देखिए जिस पाइप की वजह से इंजन सीज हुआ तो उस पाइप की हालत आप लोग देख सकते हो। देखो ये पाइप है, ये देखिए ये पाइप, ये देखिए किस तरीके से फट चुका है। इस पाइप की वजह से देखिए ये गया है अपना हीटर कॉइल में, और वाटर पंप के पीछे जो मेटल की पाइप आती है उस पाइप में ये लगता है। इसके वजह से देखो सीज हो गया है। छोटी सी गलती के लिए पूरा इंजन खोलना पड़ा। और एक्चुअली मैंने वीडियो में ये भी बताया था आपको कि 10,000 तक कॉस्ट आएगा, बट इसमें थोड़ा ज़्यादा आ गया क्योंकि इसके जो है पिस्टन भी सीज हो गए थे, तो इसके लिए थोड़ा खर्चा ज़्यादा आ गया और 3, साढ़े 3, 4,000 रुपये बढ़ गया है। तो मैं आपको थोड़ा इंजन दिखाता हूँ। अब देखिए इसका ये इंजन है, और ये इसका 1 नंबर और 2 नंबर में पिस्टन जो है सीज हुए थे, तो सिलू मार दिया है और पिस्टन रिंग जो है नया डाला है। इंजन को थोड़ा सा घुमा लो, ये देखिए इसका बाकी कनेक्टिंग और क्रैंक का जो बेरिंग था वो परफेक्ट था, कोई दिक्कत नहीं थी। बस खाली 1 नंबर 2 नंबर सीज हुआ था, और पिस्टन भी पुराना ही है, खाली सिलू नया मारा हुआ है और पिस्टन रिंग नया डाला है। और आपका जो है पिस्टन भी पुराना है, तो कम खर्चे में और बढ़िया काम एकदम। तो ये देखिए पिस्टन रिंग है, और एक जो पिस्टन रिंग की प्राइस है 255 रुपये की एक पिस्टन रिंग है। तो 4 जो है इसमें पिस्टन रिंग डाले हैं और 4 जो है सिलू डाला है। 4 पिस्टन 4 सिलू डाला है। और इनका इंजन ऑयल ज़रा आप देख लीजिए, ऑयल और पानी पूरी तरीके से मिक्स हो चुका है। इंजन में पूरा ऑयल और पानी पूरा मिक्स हो चुका है। इस तरीके से सीज हुआ था कि पिस्टन सीज हो गया था। ऑयल की हालत आप लोग देख सकते हो। कहने का मतलब दोस्तों सिर्फ इतना है, एक छोटी सी गलती वजह से समझिए पूरा इंजन खोलना पड़ा, पिस्टन तक सीज हो गए थे। चलो ठीक है, इनका ज़्यादा खर्चा नहीं, तकरीबन 12 से 15,000 के आसपास में इनका सारा काम हो गया है। स्लू मार के, पिस्टन डाल के, हेड गैस्केट और सारा पाइपलाइन। देखो जितने भी ये इस एक पाइप की वजह से पूरा इंजन खोलना पड़ा, तो ये जितने दिख रहे हैं आपको पाइप है, जितने पाइप, ये रेडिएटर के अपर लोअर जितने भी कूलेंट के पाइप, मेटल के पाइप, सारे पाइप मैं डाल रहा हूँ नए, सारे टोटल एल्बो, उसके पैकिंग, थर्मोस्टेट वाल, कूलेंट टेम्परेचर सेंसर सब नया डाल रहा हूँ। ये सब डालने के बाद हेड गैस्केट और आपको वॉल अलसील, और जब भी गाड़ी अगर आपकी हीट हो जाए तो आप लोग है ना वॉल का लैपिंग ग्राइंडिंग जरूर करवाइए, वॉल का काम, क्योंकि सीट उसका आउट हो जाता है और वॉल सीज होने की संभावना रहती है। अगर आप सिर्फ हेड फेसिंग करके जो है और गैस्केट डाल के करेंगे तो फिर थोड़ी सी मिसिंग का प्रॉब्लम, लॉन्ग सेल्फ ये गाड़ी आपकी लेगी ज़रूर। तो जो है वॉल का लैपिंग कराइए। इस गाड़ी का मैंने हेड का वॉल लैपिंग ग्राइंडिंग कराया है, और वॉल जो है उसका ऑयल सील डाला हुआ है, और थर्मोस्टेट वाल और सारा पाइपलाइन। अगर गाड़ी की आपकी रनिंग जो है 70 से 80,000 किलोमीटर चल चुकी है तो सारा पाइपलाइन डाल दीजिए, ये मेटल के भी, क्योंकि कभी कभी देखिए जहाँ पे ये पाइप लगी हुई है ना, जहाँ पे ये पाइप, तो ये पोर्शन जो है रस्ट हो जाता है, तो जिसकी वजह से वहाँ से भी लीक होने की संभावना रहती है। अब पाइप देखिए दिखने में तो अच्छा लग रहा है, लेकिन इतनी बुरी तरीके से कोई पाइप अगर फट जाए तो जाहिर सी बात है, अगर सामने वाला ध्यान दिया होता तो ये पाइप की कीमत मैं आपको दिखाता हूँ, ये पाइप दिखाता हूँ कितने का। अब देखिए आप 79, तकरीबन 80 रुपये का पाइप है। 80 रुपये का पाइप है, ये सोचिए 80 रुपये का पाइप, और इतना बड़ा ये मेटल का पाइप देख रहे हैं आप, इतना बड़ा ये मेटल का पाइप, इतना बड़ा। अब इसकी प्राइस आप देखेंगे तो 405 रुपये का ये पाइप है। तो सारा पाइपलाइन अगर आप डाल देते हो ना, ये गाड़ी का सारा पाइपलाइन, तो भी आपका ज़्यादा खर्चा नहीं, तकरीबन 12 से 1300 में सारा पाइपलाइन नया आ जाता है। तो कभी भी जो है ना, अगर आपका गाड़ी ओवर हीट हुआ है और पाइप वगैरह फट गया है तो ये पूरा पाइपलाइन सब नया डालिए, ज़्यादा महंगा नहीं, पूरा पाइपलाइन। और हेड के वॉल का लैपिंग ग्राइंडिंग जरूर करवाइए। तो इसके जो है अब देखिए कि मैंने सोचा था कि हेड गैस्केट डाल के और वॉल लैपिंग ग्राइंडिंग करके हो जाएगा, बट जब मैंने आधा इंजन खोला ये गाड़ी का तो मुझे पता चला कि अरे बाबा इसका तो पिस्टन भी सीज हुआ है। लेकिन नसीब इतना अच्छा कि पिस्टन बचा हुआ था, खाली रिंग पकड़ लिया था, पिस्टन रिंग जो है पकड़ लिया था, पिस्टन रिंग पकड़ लिया था। तो इसके वजह से जो है कि स्लू मार दिया है। तो भी इनका ज़्यादा नहीं, 12 से 15,000 में सारा काम हो चुका है, तो फर्स्ट क्लास काम हो गया है। तो ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।